औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बबरकत नाम के साथ शुरू, जो बड़ा मेहरबान है, रहम करने वाला है। वाला शरीक है, मालिक कुल जहान है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। करोड़ों दुरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल नबीन हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। आप वजह ही तख्लीक़ कायनात हैं। ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम, अपने चैनल अनमोल नुस्खे की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। हमारा जो आज का नुस्खा है, ये काली खांसी के हवाले से है। काली खांसी इंतहाई तकलीफ के मर्ज है, और इसकी जो साउंड है, चेस्ट की जो आवाज़ निकलती है, वो इतनी ज़्यादा होती है कि पास खड़ा आदमी भी परेशान हो जाए। तो ये इंतहाई तकलीफ के मर्ज है। खांसी कर करके साथ जो है चेस्ट सारी ये भी इंफेक्शन करती है, और साथ जो है दर्द करती है। आज हम एक बेहतरीन किस्म का नुस्खा आप दोस्तों के हवाले कर रहे हैं। इस नुस्खे के इस्तेमाल से इंशाअल्लाह ताला काली खांसी जो है वो भी, और आम खांसी जो है वो भी चंद दिनों के अंदर ही खत्म हो जाती है, बगैर किसी तकलीफ के। ये दवा जो है वो अपना असर करती है, और जो गले की रगें होती हैं, साउंड सिस्टम हमारा जो है, उसको भी ये फायदा पहुंचाती है। और जो खांसी की शिद्दत होती है, उसको फौरन कंट्रोल करती है पहली खुराक से ही। इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल हैं, उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें, ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। याद रहे, यूट्यूब के ऊपर हमारे 3 चैनल इस वक्त आप दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें मुस्लिम दवाखाना बलवाल है, कमाल हिकमत चैनल है, और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। आपसे गुजारिश है कि आप तीनों चैनलों का विजिट करें। चैनल पसंद आने की सूरत में चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं, और इसको जो बनाने का तरीका वो आपको बताते हैं। इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल है, उनमें पहले नंबर पे है सूंड, जंजबील, खुश्क अदरक, जिंजर, एक ही नाम है। और उसके बाद इसमें है काकड़ा सिंगी। तीसरे नंबर पे है इसमें पिपलामोल। काकड़ा सिंगी के बारे में आपने थोड़ी सी एहतियात करनी है। ये जो है काकड़ा सिंगी, ये फली की शक्ल में होती है, और इसके अंदर अक्सर जाला होता है लगा हुआ। आपने वो जाला जो है वो निकालना है, साफ करके अंदर से आपने इसकी पिसाई करनी है। तीनों अज्जा जो है ये बराबर वजन है। जितनी मिकदार में आप दवाई बनाना चाहें, कम से कम ज्यादा से ज्यादा, जहां पे आपकी मतलूबा मिकदार पूरी हो जाए, इतनी मिकदार में आप इस दवा को बना सकते हैं, ले सकते हैं। बराबर वजन आपने लेनी है तीनों अद्वियात। इनको आपने साफ सुथरा कर लेना है, और आपने पिसाई कर लेनी है, सफूफ बना लेना है, बिल्कुल बारीक है। उसके बाद आपने जितना इस दवा का वजन होगा, मिसाल के तौर पर इस दवा का अगर वजन तीनों अद्वियात का आप लेते हैं थोड़ी मिकदार में, तो इनका वजन होता है 100 ग्राम। तो फिर आपने लेनी है शहद। शहद आपका जो वजन होगा शहद का, वो 300 ग्राम होना चाहिए। 3 गुना ज्यादा शहद आपने शामिल करना इस दवा में। तो ये आपने माजून बनानी है, शहद का कवाम बनाकर आपने माजून बनानी है। सफूफ को शहद में शामिल कर देना है, और अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। तो जो आपकी दवा है वो तैयार हो गई है। अब इसमें से आपने 3 ग्राम ये दवा, चम्मच भर कर नहीं लेनी, खाने वाली छोटी चम्मच लेनी है, चाय वाली वो भी थोड़ी सी कम हो। आपने 3 दफा ये दिन में लेनी है, सुबह दोपहर शाम के अलावा हिसाब से आपने लेंगे। और इसकी मिकदार आपको बताइए, 1 चम्मच आपने लेनी है चाय वाली, दिन में 3 बार। सादा पानी के साथ ले सकते हैं, या आप इस दवा को नीम गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं, या वैसे ही आप जो है जबान के ऊपर रखकर चाट सकते हैं। बच्चों को आप अंगली की मदद से चटाएंगे, तो इंशाअल्लाह ताला कुछ दिन के मुतवातर इस्तेमाल से काली खांसी जो है वो मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगी। आप इस नुस्खे को बनाएं, इस्तेमाल करें, और अपने फीडबैक से हमें लाजमी आगाह करें। आपके जो फीडबैक हैं वो हमारी रहनुमाई करते हैं, हमें मजीद आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। एक बार फिर आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं,
اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے، اور یہ تبھی ممکن ہے جب آپ دوست احباب تعاون فرمائیں گے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔